इन भक्तों का कुछ नहीं जाएगा, घर तो तेरा बर्बाद होगा। तू अपनी सोच कि तेरा क्या होगा कालिया। तो माननी पड़ेगी। तो बस एक बार ये कह दे माँ। कार्तिक की माँ नहीं, ये बोल माँ गणेश की माँ तेरी। मेरी माँ कैसे हो सका पूछूंगा भक्ता ने। भाई जो शादीशुदा मर्द बैठे हैं हाथों पर करो, शादीशुदा मर्द जो अपनी घरवाली से माँ कहते हो आप ही? 1 2 3 4। मेरे बच्चे बड़े हो गए, शादी की योग्य हो गए। बेटा ये बता के तू बड़ा होके क्या बनेगा? पापा। ओ बेटे, अरे सही जवाब दिया बच्चे ने। अच्छा, मेरा बेटा जानता है। क्या जानता है? ये जानता मर्द मम्मी नहीं बनते, पापा ही बनते। क्या बनेगा? पापा। तुम क्या बनोगे? पापा। बड़ी जल्दी हुई पापा पापा बनने की। एक और जी। तुमने बच्चों से सवाल किया, मैं तुमसे सवाल करूं। क्या? पति कौन होता है? पति परमेश्वर होता है। सेवा करनी चाहिए, छूनी चाहिए। पक्का। अभी पता चल जाएगा, जो ज्यादा भी नहीं पूरे दिन भर में कम से कम एक बार अपने पति के पैर छूती हो, लेडीज हाथ ऊपर करो। हे भगवान, इतनी मत एक भी नहीं छूती। चलो आज तक की माफ। हाँ। जो प्रॉमिस करती हो दरबार में बैठकर आज तक पैर नहीं छुए, कल से छुआ करेंगी। प्रॉमिस करने वाली खड़ा करना आप। ये तो प्रॉमिस भी ना करे। अच्छा लक्ष्मी जी कहाँ रहती है? लक्ष्मी जी विष्णु जी के चरणों में क्यों रहती हैं? जो पत्नी पति के पैर छूती हैं तो पति का भाग जागता है, और पति का भाग जागता है तो आप सब जानते हैं पत्नी का 100 गुना यानी सौभाग्य जागता है। एक बार अपने अपने पति के लिए ताली बजाओ। भाई साहब आपके कौन से पति हैं? पीनी प्यानी छोड़ घोड़ी कर खाने कमान की, मेरे बाल किसाने हो गए प्यारी कर ले ध्यान की। ताजा सी भांग गोरा, ताजा सी भांग गोरा, होश गया गया। ताजा सी भांग गोरा, होश गया गया। सविता दे अंदर के तो भजन सुना दे, सविता दे अंदर के तो भजन सुना दे। सुन ले भोले प्यारे भोले, सुन ले भोले प्यारे भोले। नसाना इसकी दिल न तुमने प्यार घोट प्याओ, तू ना माने तो मैं बच्चों को लेकर के अपने पीर जाऊं। एक लाइन चलते चलते हमारी तरफ से अंत में जरा हाथ ऊपर करके एक बार। सबको अच्छी लगे ना लगे मुझे नहीं पता, पर जिनको अच्छी लगे ताली जोरदार बजाना। दिल दिया है